शिक्षक दिवस पर भाषण। माननीय मुख्य अतिथि, आदरणीय शिक्षक गण और मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज हम यहाँ शिक्षक दिवस मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं। शिक्षक दिवस हर वर्ष 5 सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के पहले उपराष्ट्रपति और देश के दूसरे राष्ट्रपति व एक महान प्रतिष्ठित शिक्षक थे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन शिक्षा के प्रति अत्यधिक समर्पित, अध्येता, राजनयिक थे और वे बच्चों को हमेशा उज्जवल भविष्य के लिए मार्गदर्शित करते थे। इसलिए उनका जन्मदिन पूरे देश में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। विद्यार्थियों के व्यक्तित्व को आकार देने और भविष्य को उज्जवल बनाने में शिक्षक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और उन्हें देश का एक आदर्श नागरिक बनाते हैं। शिक्षक छात्रों को हमेशा अपने बच्चों की तरह प्यार करते हैं, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं रखते। माता पिता हमें जन्म देते हैं, लेकिन हमारे भविष्य के नींव का पहला पत्थर शिक्षक ही रखते हैं। शिक्षक ज्ञान का वह स्रोत हैं, जो मोमबत्ती की तरह खुद जलकर छात्रों के जीवन को रोशन करते हैं। अपने ज्ञान और बुद्धिमत्ता से हमारा मार्गदर्शन करते हैं, ताकि हम जीवन में आगे बढ़ें। शिक्षक ही एक ऐसा व्यक्ति है जो आने वाली पीढ़ी को योग्य शिक्षा देकर उनको देश के विकास और उन्नति के लिए तैयार करता है। देश के भविष्य निर्माण में शिक्षक का ही योगदान होता है। शिक्षक हमारे जीवन में ज्ञान प्रदान करने के साथ हमारे जीवन को दिशा भी देते हैं। आज देश के राजनेताओं, वैज्ञानिकों, डॉक्टरों, कलाकारों, किसानों, व्यापारियों, मजदूरों, सैनिकों, इंजीनियरों आदि गुणवत्ता पैदा करने का श्रेय अध्यापकों को ही जाता है। मैं अपने सभी शिक्षकों को सम्मान पूर्वक तहे दिल से प्रणाम करता हूँ कि उन्होंने मुझे जीवन जीने का मतलब सिखाया। और अंत में सभी छात्रों से अनुरोध करता हूँ कि सभी छात्र शिक्षकों की आज्ञा का पालन करें और देश का एक अच्छा नागरिक बनकर राष्ट्र हित में अपना योगदान दें। एक बार पुनः माननीय मुख्य अतिथिगण, आदरणीय शिक्षक गण, संस्था के सभी छात्र छात्राओं व प्रिय जनों का धन्यवाद। आपने मुझे ध्यानपूर्वक सुना। आप सभी को शिक्षक दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डू सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर द वीडियोज विद योर फ्रेंड्स।